भाइयों, गर्मी का सीजन चल रहा है। अगर आप भी नया सीलिंग फैन खरीदने जा रहे हो तो एक बात जरूर ध्यान में रखना, सीलिंग फैन लेते समय ये देखना है इसकी स्टैंपिंग ऐसे उठाकर देखना, उठनी ना चाहिए। ये पंखा भैया ने अभी खरीदा है, इसकी अंदर से सीट कटी हुई निकली। मात्र 3 दिन हुए इसको खरीदे, इसमें 250 रुपये का खर्चा हुआ है भैया। कंपनी दुकान वाले के पास जा रहे हैं तो वो बोल रहा है मैन्युफैक्चरिंग प्रॉब्लम है, इसकी कोई गारंटी नहीं है, सिर्फ जलने की गारंटी है। तो भाई बिल्कुल संभल के लीजिएगा। जय श्री राम। हमसे संपर्क करने के लिए